ओह, तो ये है दोलन। काफी बड़ी सिटी है ना? ये डंजन सिटी है, मतलब यहाँ चैलेंजेस मिलना पक्का है। मुझे इसी का ही इंतजार था। सुई भी डंजन में प्यू प्यू करने के मूड में है। अच्छा, ऐसा क्या? मुझे नहीं लगता कि हमें वहाँ जाने की जरूरत है सुई। डंजन सिटी बाद में, पहले हमें अर्थ ड्रैगन की स्किन निकालनी है ना, ताकि हम उसका मीट खा सके। चलो। ये लाइन क्यों लगी हुई है? अंदर जाने के लिए हमें अपना गिल्ड कार्ड दिखाना होगा, और अगर गिल्ड कार्ड नहीं है तो फिर हमें टोल के पैसे भरने होंगे।